हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल एनिमल्स वर्ल्ड। और मैं शुभदीप आ चुका हूँ एक नया वीडियो के साथ। और आज मैं आप लोगों को बजिस का हेल्थ कैसे ठीक ठाक रहे, कैसे आप बजिस का हेल्थ को आप मेंटेन कर सके, इसके ऊपर एक छोटा सा वीडियो आप लोगों को से शेयर करूँगा। अगर मेरा वीडियो अच्छे लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए स्टार्ट करते आज का वीडियो। सबसे पहली जो बात, आपके बजिस की केज और बजिस की कॉलोनी हमेशा साफ सुथरा रहिए, क्योंकि आप एक बात हमेशा नोटिस किया है जी, बजिस अपना पॉटी खा लेता है, तो इससे बीमारी पड़ने का चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। तो ट्राई कीजिए कि बजिस का केज और बजिस का कॉलोनी हमेशा नीट एंड क्लीन रखने के लिए। इसके साथ साथ बजिस को जो आप लोग पानी प्रोवाइड करोगी, ट्राई कीजिए उसको नीट एंड क्लीन रखने के लिए। बजिस हमेशा पानी गंदा करते हैं, अगर गंदे पानी वो लोग पी जाए तो उसके सारे बीमारी पड़ने के चांसेस उसका बहुत ज़्यादा है। तो ट्राई कीजिए हमेशा पानी नीट एंड क्लीन रखने के लिए। बजिस की दाने के साथ साथ आप वेजिटेबल्स, सॉफ्ट फूड प्रोवाइड कीजिए। हफ्ते में 2 और 3 दिन एक फूड प्रोवाइड कीजिए। एक फूड से बजिस का हेल्थ बहुत ही अच्छे रहते हैं। आप कॉर्न यूज़ कीजिए, कॉर्न से भी बजिस का हेल्थ बहुत ही अच्छे रहते हैं। और ट्राई कीजिए राइस देने के लिए। राइस बहुत ही हेल्दी चीज़ है बजिस के लिए, ठीक है। अब आता हूँ मेडिसिन के बारे में। बजिस की हेल्थ ठीक रखने के लिए विटामिन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आप लोग विटामिन A to Z यूज़ कर सकते हो, बायोमिनरल यूज़ कर सकते हो। मैं हमेशा विटामिन A to Z और बायोमिनरल यूज़ करी हूँ, और बहुत ही अच्छे विटामिन है दोनों, ठीक है। हफ्ते में 2 दिन आप लोग विटामिन यूज़ कीजिए। विटामिन के साथ साथ आप कैल्शियम भी प्रोवाइड कीजिए। कैटल बोन के सिवा आप लोग लिक्विड कैल्शियम भी प्रोवाइड कर सकते हो। मैं कैल्सीमैक्स लिक्विड यूज़ करती हूँ कैल्शियम के लिए, और मैं हफ्ते में 2 दिन यूज़ करती हूँ। 2 दिन में हमेशा 2 दिन विटामिन यूज़ करती हूँ और 2 दिन कैल्शियम प्रोवाइड करती हूँ बजिस के लिए। अगर ये सब आप फॉलो कर सके तो आपका बजिस का हेल्थ बहुत ही अच्छा रहेगा, बहुत ही।